हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। ये देखिए, आज मैं आपके लिए नया वीडियो लेके आई हूँ। ये छोटे छोटे फ्लावर हैं, इनको हम कहीं भी बना सकते हैं, रंगीन भी बना सकते हैं, एक कलर में भी बना सकते हैं। बहुत सुंदर लगता है बेबी स्वेटर पर। और ये ज़्यादा फंदे भी नहीं लेता, इसमें 13 फंदे यूज किए हैं। और बीच में आप दूसरा डालने के लिए यहाँ 3 फंदे रख सकते हैं। 3 फंदे यहाँ रखेंगे तो यहाँ बीच में एक डिब्बी आपकी यहाँ पर बन जाएगी। आप इसको कलरफुल भी बना सकते हैं। ये देखिए, मैंने 2 कलर डाले हैं, तीसरा कलर यहाँ डालूँगी तो उसमें कलरफुल बन जाएगा। बीच में गैप देना चाहें तो 4 सिलाइयों का गैप दे दें, नहीं तो ऊपर नीचे भी बना सकते हैं, लाइन भी बना सकते हैं। बहुत सुंदर लगता है। अब मैं बताती हूँ आपको इसको मैंने कैसे बनाया। ये देखिए, ये 13 फंदों का डिजाइन है। दो फंदे मैंने सीधे बनाए, फिर मैंने ये दूसरा कलर यूज किया। ये देखिए, 2, 3 और ये 4। ये 4 फंदे पहले बनाएंगे, फिर जो कलर आपने ज़्यादा डालना है उसको बनाएंगे। ये 2 फंदे हमने सीधे इसमें लिए, एक फिर इसी कलर का लिया, 2 फिर इसी में से लिए। आप कोई भी कलर यूज कर लें या वाइट में बची हुई ऊन का प्रयोग कर सकते हैं। 2, 3 और ये 4। ये देखिए, इस प्रकार से ये सीधी साइड से ही बदला जाता है। 2-2 सिलाइयाँ सब उतरती हैं। उल्टी सिलाई में उसी प्रकार से 4 हम फिरोजी कलर डाला, 2 पिंक डाला, फिर एक बीच में, अब दूसरी सिलाई। जो यह 4 फंदे डाले थे हमने, इनमें से 2 फंदे हम कम कर देंगे यहाँ से। ये देखिए, 2 फंदे हमने कम कर दिए, पिंक डाल दिए। और जो यहाँ पर अब 2 बच गए इसके, एक इसमें से मिला लेंगे। यहाँ पर वापस 3 फंदे हो जाएंगे, 2 और ये 3। ऐसे इधर एक फंदा हम इधर से ले लेंगे, यहाँ भी हमने 3 फंदे बना देंगे। और इस साइड में ये 2 इसमें से कट कर देंगे ऐसे। ये अगली सिलाई उल्टी साइड में जैसे सीधी साइड से बनाया है उसी प्रकार बनाना है। ये देखिए, अब अगली सिलाई में
पहली सिलाई हमने 2 कट किया था, लेकिन अब की बार हम 1 कट करेंगे। यहाँ पर एक इसमें पिंक में मिला लेंगे और वापस 3 यहाँ पर बना देंगे। ये जो हमारा पिंक बीच में बचा है इसको हम इसमें मिला लेंगे इस प्रकार। और एक फंदा हम इधर से इसमें पिंक में मिला देंगे। बीच वाला बढ़ा दिया और साइड वाले कम कर दिए। ये देखिए। अब अगली सिलाई जैसे सीधी साइड से बनाया उसी प्रकार उल्टी साइड से बनाएंगे। अब हर सिलाई में हम इस साइड से एक पिंक में मिलाते जाएंगे। दोनों तरफ से एक एक फंदा हम कम करते जाएंगे। जैसे 7 फंदे थे, अब की बार यहाँ 5 फंदे आ गए। एक एक पिंक में दोनों साइड से एक पिंक में मिक्स कर दिया। उल्टी साइड से उल्टी सिलाई। ये देखिए, एक अब की बार फिर मिला लेंगे, फिर 3 फंदे बच जाएंगे। अब अगली बार 2 और कट जाएंगे, एक फंदा बच जाएगा। इस प्रकार से पूरा फूल कंप्लीट हो जाएगा हमारा। उल्टी सिलाई में नहीं बनाना, सीधी साइड से बनाना। ये 3 फंदे हैं, 3 फंदों में से एक इधर बन जाएगा, एक फिरोजी बन जाएगा और एक इस साइड से पिंक बन जाएगा। इस प्रकार से अब हमारा फ्लावर कंप्लीट है। ये देखिए, इस प्रकार से बनाना है। अगर आपको पसंद आए तो आप अपनी बेबी के स्वेटर में डाल सकते हैं।
और डालकर हमें बताइए कि आपको कैसा लगा।